संडे कमेंट बॉक्स में आप सभी का स्वागत है। जिनके क्वेश्चन आए हैं Q&A स्पेशल में, चलिए सभी क्वेश्चन पिकअप करते हैं, आंसर्स देते हैं। और कोई भी क्वेश्चन होता है आपका तो आप हमें किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। तो चलिए फिर पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है हरिओम का, तो उनके क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो ऑल्सो टेल मी हाउ टू डू एडिट ऑल दैट थिंग्स फॉर आ वीडियोस। तो इनके दो कमेंट्स हैं, दोनों क्वेश्चन है। इनका ये मतलब है कि ये पूछ रहे हैं कि मैं अपने वीडियो को शुरू से बनाने के लिए क्या क्या प्रक्रिया करता हूँ, इसके बारे में बताओ। जो सेकंड है, वॉन्ट्स टू जा मेक एन एजुकेशन चैनल बट कंफ्यूज्ड हाउ टू विच आई शुड स्टार्ट, आई मीन विच क्लासेस। इनके कहने का मतलब ये है कि इनको भी एक चैनल बनाना है, एजुकेशन वाला बनाना चाहते हैं, बट ये कंफ्यूज ही शुरू कहाँ से करें। और जिसकी इन्होंने लिखा हुआ है 6th 9th और 11th, तो ये सबसे पहले कौन सी क्लास में पढ़ा है, क्योंकि इन्होंने कमेंट में लिखा हुआ है कि ये 6th 9th और 11th क्लास को पढ़ाना चाहते हैं एजुकेशन चैनल पे, बट ये शुरू कहाँ से करें, स्टार्ट कहाँ से करें और पढ़ाना क्या है, इसके बारे में इन्होंने क्वेश्चन पूछा है। तो चलिए फिर इनका सही रिप्लाई करते हैं। इस तरह से आप एक काम कीजिए, जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हम वीडियो स्टार्ट कहाँ से करते हैं, सबसे पहले आप एक टॉपिक को सिलेक्ट कीजिए। तो हम पहले 5 लेवल पर चलते हैं। फर्स्ट लेवल आपका ये होगा कि आप टॉपिक को सिलेक्ट करेंगे। टॉपिक जैसे आपका सिलेक्ट हो जाएगा, उसके बाद फिर आप उस टॉपिक में क्या क्या बोलेंगे उसको आप सेकंड लेवल पर लेके चलिए। जब आपने वो बना दिया तो तीसरे पर आप उसको शूट करेंगे, चौथी पर उसका थंबनेल बनाएंगे और पांचवें पर उसको सही से कीवर्ड्स, टैग, डिस्क्रिप्शन, टाइटल फिल करके उसको अपलोड कर देंगे। वीडियो अपलोड किया जा सकता है। थंबनेल बनाने के लिए आप किसी भी ऐप का यूज़ कर सकते हैं जो बेस्ट थंबनेल के लिए। एडिटिंग के लिए मैं 2-3 ऐप्स में यूज़ करता हूँ, इंस्टॉट, वीटा, काइंड मास्टर और एक होता है पावर ड्राइव। आप इनमें से किसी भी ऐप का यूज़ करके बड़ी आसानी से वीडियो को एडिट कर सकते हैं। बाकी जब भी आप अपने वीडियो को अपलोड कर देंगे उसके बाद भी आप अपने वीडियो को एडिट कर पाएंगे, थंबनेल भी चेंज कर सकते हैं। जो सेकंड है, आप एक काम करें, सबसे पहले आप जो 6th 9th और 11th की आप बात करें तो आप सबसे पहले पढ़ाइए 11th क्लास को, क्योंकि 6th और 9th में ऐसे बहुत सारे चैलेंज हैं जो वीडियो देखते हैं, बनाते भी हैं। तो आप 11th क्लास से शुरुआत करें। चैप्टर्स होते हैं 11th क्लास के, क्योंकि इन दोनों एग्जाम्स चल रहे हैं तो बहुत ही सर्चिंग में चैप्टर्स, लेसन्स आ रहे हैं। तो इस तरह से आप भी सर्चिंग वाले कीवर्ड्स के दौरान 11th और 9th की वीडियो बनाइए, जिससे आपको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा और मुश्किल से मुश्किल आप 1.5 महीने के अंदर ही अपना चैनल ग्रो कर लेंगे। ओके, फिर चलिए अगले क्वेश्चंस को पिकअप कर लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आया है स्टाइलिश इंद्रजीत का। तो इनका क्वेश्चन ये है कि मेरे वीडियो पे व्यूज नहीं आ रहे हैं, तो मेरे भाई आप उसके ऊपर एक वीडियो बनाइए प्लीज। ओके ठीक है, फिर वीडियो पे व्यूज नहीं आ रहे हैं, इस पे वीडियोस बनाने पड़ेंगे ताकि जिनको पता नहीं कि व्यूज कैसे लेके आना है उस तरीके से ला पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है प्रमोद जी का। तो जिंदगी ना मिलेगी दोबारा मूवी 2 आ गया है क्या? तो फिलहाल ये वाली मूवी नहीं आई है, इसकी सॉन्ग आई है। अगर आप इसको सर्च भी करते हैं गूगल पे, पहला भाग है वो दिखाई देगा। अगर जो इसका दूसरा भाग है पार्ट 2 वाला, इसके कुछ सॉन्ग्स आपको दिख जाएंगे। एक आध बनना अभी तो मूवी नहीं आई। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आया नित्या पटेल कॉमेडी किंग, कॉमेडी साउंड्स इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करे फ्री में? तो ओके, तो इसका जो आंसर से मैं आपको इंस्टाग्राम पे दूंगा। इंस्टाग्राम पे मैं आपको बता दूंगा कि आपको किस तरह से कॉमेडी साउंड इफेक्ट या कॉमेडी जो वीडियोस होते हैं कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को पिकअप कर लेते हैं। करण चंद्र ऑफिशियल भाई, आपको यूट्यूबर बनाना है या कुछ और? नई नई यूट्यूब पे आते वीडियो बनाने के लिए, जो कोई होता है 9th का, कोई होता है 10th का, कोई होता है 11th का, कोई होता है 12th का। फिलहाल वो तो अपनी स्टडी ही करें, जो भी उनका ड्रीम है वो उनको पूरा करेंगे। बाकी तो यूट्यूबर बनना हो तो बात की बात होती है, चैनल ग्रो हो जाए, चैनल से चल जाए, अच्छी अर्निंग आने लगे, तो इसमें आप इसको भी चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को पिकअप कर लेते हैं। जिसका क्वेश्चन आया हुआ है टिप्स फॉर न्यू चैनल। देखिए, नए चैनल क्रिएट करने से पहले सबसे पहले आपको ये सोचना पड़ेगा कि चैनल आप बनाना क्या चाहते हैं, चाहे वो कॉमेडी का होगा, चाहे वो गेमिंग का होगा, चाहे वो टेक का होगा या ब्लॉगिंग का होगा। जब आपने कैटेगरी चूज कर लिए, फिर आपको वीडियो डालना पड़ेगा, टॉपिक को सोचना पड़ेगा आखिर आप किस टॉपिक पे वीडियो डालेंगे। जो भी आप टॉपिक रखेंगे पहले आप उसको यूट्यूब पे सर्च करेंगे कि इस टॉपिक का कितना ट्रैफिक है, कितना ही चल रहा है, कितना ही रुक रहा है, सही बातें पता करके आप उस टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे। इस तरह से नए चैनल पे अगर आप व्यूज मिलाना चाहते हैं तो आप इसी को फॉलो करेंगे।
यूट्यूब पे ऐसे वीडियो को सर्च करें जो बहुत ही कम मात्रा में हो और जो आप बना सके। अगर वीडियो काफ़ी कम यूट्यूब पे रहती है तो आपकी वीडियो बड़ी आसानी से सर्चिंग पे भी आ जाएगी और व्यूज़ भी आ जाएगी। मेरी यहाँ पे 2-3 वीडियो नज़र आ जाएगी जो कि यूट्यूब पे ज़्यादा नहीं थी उस टाइम, इसीलिए इसमें अभी भी व्यूज़ आ रहे हैं। इसको बोलते हैं एवरग्रीन कंटेंट। आपने सही सुना, आपको बनानी है ऐसी वीडियोस जो एवरग्रीन कंटेंट हो, जो हमेशा उसमें व्यूज़ आते रहे, जो कि इस वीडियो में आते दिखाई दे रहे होंगे। ओके, जो भी सर्च करेगा तो उनको ये वाली वीडियो दिखाई देगी। उनके भी डाउट्स होंगे, अगर वो सर्च करेंगे तो ये वाली वीडियो उन्हें दिखाई देगी। अब कर लेते हैं, इस तरह से आप अपने चैनल पे आगे ग्रोथ कर सकते हैं। तो हर्षित ब्लॉग एंड रिव्यू Q&A, तो इनके 1 2 3 एंड 4 इनके 4 क्वेश्चन है, तो इनके 4 क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। फर्स्ट का आंसर आपको यहाँ पे दिखाई देगा, जो सेकंड है उसका आंसर आपको यहाँ पे दिखाई देगा, और जो थर्ड है बिल्कुल सही सपोर्ट करते हैं, बिल्कुल सही से। और जो हमारा जो फोर्थ है, फोर्थ क्वेश्चन है, अभी तो प्रैक्टिस चल रही है, अभी तो नई चैनल मोनेटाइज हुआ है, नई अर्निंग आई है, तो इसको भी प्रैक्टिस ही बोलिए। उसके हिसाब से जो भी यूट्यूबर्स होते हैं उन्हें ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरफ से अर्निंग करनी चाहिए। अगर वो ऑफलाइन करते हैं तो उन्हें कंटिन्यू रखें, अगर वो ऑनलाइन भी करते हैं तो उसे भी कंटिन्यू रखें। दोनों तरफ ऑनलाइन और ऑफलाइन आप अर्निंग करते रहेंगे तो इससे काफ़ी बेस्ट रहता है। ओके, सागर इन्फोमीडिया, इनको भी जरा पिकअप कर लेते हैं। इसकी जो पिक्चर है यहाँ पे आपको दिख जाएगी। नाइस क्वेश्चन। इस तरह से आपके सारे क्वेश्चंस पिकअप हो गए हैं, और जिनके भी कोई क्वेश्चंस होते हैं वो किसी भी टाइम हमारी किसी भी वीडियो में कमेंट्स करेंगे, उनको आंसर्स मिल जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।